Go. पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार आज फतेहगढ़ रेलवे यूनियन के कर्मचारियों ने मशाल जुलूस निकालकर रेलवे निजीकरण का विरोध किया। मशाल जुलूस का प्रारंभ रेलवे यूनियन कार्यालय से लोको रोड होते हुए मनोरंजन कार्यालय पर संपन्न हुआ। इस दौरान बड़ी संख्या में रेलवे कर्मचारियों ने जुलूस में भाग लिया। जुलूस के दौरान सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी हुई। जुलूस के दौरान कोविड-19 के निर्देशों का पालन भी किया गया। इस दौरान प्रांतीय उपाध्यक्ष A.K. द्विवेदी, अध्यक्ष वीरेंद्र सिंह आदि मौजूद रहे। प्रधानमंत्री मुर्दाबाद, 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 जिंदाबाद, जिंदाबाद, प्रधानमंत्री हाय हाय, प्रधानमंत्री हाय हाय। आज जिसकी उम्र अभी बाकी है और नौकरी 30 साल हो गया है, रिटायरमेंट किया जा रहा है। ये जबरदस्ती किसी भी विभाग में किसी भी तरह से नहीं चलने दिया जाएगा। इस तरह की हमारे साथ हमको जरूरत पड़ेगा तो आप सभी कर्मचारियों, सभी साथियों, सभी रेल कर्मचारियों से हमारा एक आह्वान है कि हमारे साथ कंधा से कंधा मिला के चलने का काम अगली बार करेंगे। और इस तरह का प्रदर्शन अब चालू हुआ है और चालू रहेगा। ऑल इंडिया रेलवे फेडरेशन के आह्वान पर भारत सरकार द्वारा जो निजीकरण किया जा रहा है उसके संबंध में पूरे भारतीय रेलवे में सभी ब्रांचों में मशाल जुलूस का कार्यक्रम है। कर्मचारियों को जगाने का काम किया जा रहा है। भारत सरकार को यह संदेश देने का काम किया जा रहा है कि अगर उन्होंने निजीकरण की अपनी नीतियों में वो नहीं बदला, अपनी नीतियों को वापस नहीं लिया तो ये आंदोलन लंबा होगा और देशव्यापी आंदोलन होगा। इसमें देश के सभी संगठन एक साथ खड़े होकर के भारत सरकार के खिलाफ आंदोलन